अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सभी। वॉक्सवैगन की कोराडो आई हुई है, इसके अंदर स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। देख सकते हैं आप, स्टार्ट करने पे भी स्टार्ट नहीं हो रही है। और सबसे पहले हम इसका फ्यूल चेक करेंगे, फ्यूल पंप से फ्यूल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका बैक साइड में आता है फ्यूल पंप, और हमने खोल लिए हैं ये, और इसका पाइप खोल रहे हैं और देख सकते हैं आप, सिर्फ हवा निकल रही है, फ्यूल नहीं निकल रहा है, आवाज़ भी आ रही है। और इसके प्लग्स भी रिमूव कर दिए हम, जो कि बहुत ख़राब हो चुके हैं और ये नए वाले लग रहे हैं, देख सकते हैं आप। ठीक है, ये नया वाला लग रहा है, और इसकी पुरानी बैटरी है जो कि बहुत ही ख़राब हो चुकी है। और ये फिलहाल के लिए दूसरी बैटरी लगाए हैं स्टार्ट करने के लिए, देख सकते हैं आप। स्टार्ट करते ही स्टार्ट हो गई है। इसके अंदर फ्यूल का ही प्रॉब्लम था, गैस फ्यूल भी नहीं था, तो फिल करके स्टार्ट किया तो स्टार्ट हो गई। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिए दोस्तों।